गाइस नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चुप सिरप के बारे में। गाइस ये बहुत ही फेमस सिरप है। इसका इस्तेमाल आप अपने अंदर हो रही कफ वाली खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर आपको टर्बुटालिन सल्फेट और ब्रोमोहेक्सिन के साथ में हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइफेंसिन देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस सिरप को एबॉट कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये आपकी बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छी सिरप मानी जाती है। दोस्तों बात करें इसके प्राइस की तो लगभग आपको 102 रुपए के आसपास देखने को मिल जाता है। इसका उपयोग छोटे और बड़ों दोनों की खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं।